हमारी संस्कृति, हमारे संस्कार सदा रहे हमारे साथ। भारत की पुरातन गाथाएं और महान संतों की वाणी। सब्सक्राइब करें तिलक कथाएं। साई कथा अनंत है, साई नाम अनमोल, जन्म सफल हो जाएगा, साई साई बोल। मैं ठीक हो गया, मैं ठीक हो गया, मैं ठीक हो गया। अमर चाचा, अमर चाचा। अरे मंजुला बेटी आओ, क्या बात है? चाचा जी, आप नगर जा रहे हैं ना? हाँ हाँ। ये साईं बाबा की उदी है, आप उन्हें दे देंगे? उन्हें? उन्हें कैसे बेटी? अच्छा, दीनानाथ को दे दूंगा, जरूर दे दूंगा। चाचा जी, उनसे कहिएगा ये उदी साईं बाबा ने दी है, इसे ग्रहण अवश्य करें, इससे उनकी बीमारी ठीक हो जाएगी। जरूर कह दूंगा बेटी। दीनानाथ बड़ा भाग्यशाली है जो तुम जैसी पत्नी मिलने वाली है उसे। दीनानाथ जी, दरवाजा खोलिए। दीनानाथ जी, दरवाजा खोलिए। नमस्ते जी। नमस्ते जी। मैं शिरडी से आया हूँ। अच्छा, आइए आइए। मैं जल्दी में हूँ। दीनानाथ जी कहाँ हैं? दीनानाथ जी तो अपने पिता के साथ खेत पर गया हुआ है। कुछ काम था आपका? मेरा नहीं, आपकी होने वाली बहू मंजुला ने ये उदी साईं बाबा से लाकर मुझे दीनानाथ को देने के लिए कहा है, और कहा है दीनानाथ जी से कह देना ये उदी अवश्य ग्रहण कर लेना, उनकी खांसी ठीक हो जाएगी। वैसे आपको पता है या नहीं, इस उदी ने बहुत, सचमुच बहुत चमत्कार दिखाए हैं। मैं दीनानाथ को ये उदी अवश्य दे दूंगी। जय साईनाथ, जय साईनाथ। मुझे पता था मुझे, वो मनहूस मंजुला एक बार फिर हमारे बेटे पर जादू टोना करने की कोशिश करेगी। हाँ ननद जी, हमने तो पहले भी उदी फेंक दी थी, लेकिन अगर दीनानाथ ने वो उदी ले ली होती तो आज उसकी खांसी ठीक हो गई होती। अच्छा, तो अब एक बार तू फिर उस मनहूस मंजुला की बातों में आ गई? हाँ, अरे मेरी तो समझ में ये नहीं आ रहा कि हमारे बेटे दीनानाथ के जीवन का फैसला करने का उसे शादी से पहले हक किसने दिया? हाँ? नहीं नहीं, ये हरगिज नहीं हो सकता, हरगिज नहीं हो सकता। ये उदी मैं दीनानाथ को हरगिज नहीं लेने दूंगी। साई कथा अनंत है, साई नाम अनमोल, जन्म सफल हो जाएगा, साई साई बोल। मैं ठीक हो गया, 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 मैं ठीक हो गया। मेरी खांसी चली गई, मैं ठीक हो गया, चमत्कार हो गया। चाचा चाची, मैं ठीक हो गया। मेरी खांसी चली गई, मैं ठीक हो गया, चमत्कार हो गया।
मैं ठीक हो गया, मेरी बीमारी चली गई।